एक किसान के पास एक अजीब सी मुर्गी होती है। वो इतनी ताकतवर थी कि किसान को अपने कंधों पर बैठाकर रोज खेत ले जाती थी। एक दिन खेत में पहुंचते ही मुर्गी जोर से चिल्लाई और एक बहुत बड़ा सुनहरा अंडा दे दिया। अंडा टूटते ही उसमें से एक नन्हा सा प्यारा चूजा बाहर आया। किसान खुशी से झूम उठा, लेकिन तभी मुर्गी की आंखों से आंसू गिरने लगे। किसान ने पूछा, इतना बड़ा चमत्कार हुआ, फिर भी रो क्यों रही हो? मुर्गी बोली, क्योंकि जिसने ये कहानी देखी उसने अभी तक लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।